कल हम आपको लेके गए थे जिंदा पेड़ों पर। आज हम लेके आए हैं आपको ऐसी जगह पर जहाँ कभी बारिश रुकता ही नहीं। हे गाइस, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। मैं हूँ उत्सव, आप लोग देख रहे हैं ब्लॉग पे उत्सव। तो चलिए इंडिया का कहानी चालू कर। ये अभी हम बात करेंगे मौसिनराम के बारे में, जो मेघालय स्टेट के अंदर है। और ये जगह है दुनिया का सबसे ज्यादा बारिश वाली जगह। यहाँ बारिश कभी रुकता नहीं है, हम लोग पहले ही बोल चुके हैं। यहाँ साल भर में 11,000 मिलीमीटर मतलब 11,000 मिलीमीटर से ज्यादा बारिश होता है। इसलिए इस जगह का हर एक घर, हर एक जिंदगी बारिश के हिसाब से बना हुआ हो। और जब बाकी दुनिया बारिश से परेशान होकर रखा है, यहाँ के लोग बारिश के साथ जीना सीख चुके हैं। इस बारिश ने ही इस मौसिनराम को वर्ल्ड मैप पर एक अलग निशान छोड़ के रखा। अभी हम लोग आपको दिखाएंगे नेचर का एक इल्यूशन, जहाँ हर एक गाड़ी लगता है कि ऊपर चल रहा है। सो डोंट फॉरगेट टू फॉलो। ये है एक नया इंडिया जो हर मौसम में अपनी कहानी लिखता है। सी यू इन द नेक्स्ट एपिसोड। बाय बाय।